Hey guys, what's up? Welcome to my another video. नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है और आज की वीडियो में मेरे पास है बहुत सारी कलरफुल गन्स एंड इक्विपमेंट्स। सब वीडियो को शुरू करते हैं गाइस इस लाइट सेवर के साथ। देखो गाइस एक ब्यूटीफुल लाइट सेवर है और बहुत बड़ी है। देखो इसका शेप देखो, इसका लुक देखो, कलर देखो, बहुत ही ब्यूटीफुल। उसके बाद मेरे पास है एक ACP बुलडॉग रिवॉल्वर, एक पुलिस रिवॉल्वर है। देखो दिखने में कितना रियलिस्टिक है। इसका ये मैगजीन है और ये है लोडर, ये है ट्रिगर और बैरल। देखो कितना ब्यूटीफुल है, ब्यूटीफुल। एक ACP बुलडॉग रिवॉल्वर। देन मेरे पास है एक हैंडकफ, एक पुलिस हैंडकफ, रियलिस्टिक है, देखने में बिल्कुल ही बहुत ही खूबसूरत है। और इसको मैं रख देता हूँ और उसके बाद मैं चले जाता हूँ एक एसोल्ट राइफल की तरह। ये ब्यूटीफुल एसोल्ट राइफल है और इसमें हमें चाहिए डर्ट बुलेट। गाइस मेरे पास है 2 डर्ट बुलेट। मैं ये डर्ट बुलेट इधर ऐसे फिक्स कर देता हूँ, देन मैं करने वाला हूँ शूट। ओ गाइस ये डर्ट बुलेट इसमें नहीं जाएगा, ये जाएगा ऐसे। डर्ट बुलेट इसके ऐसे लगा के मैं करने वाला हूँ शूट। एंड मेरा टारगेट गिर गया, यस गिर गया। और फिर से एक बार करने वाला हूँ शूट में। चलो गाइस इधर मैंने ये बुलेट अटैच कर देता हूँ, अटैच कर दिया। अब मैं करने वाला हूँ शूट। ये हो गया शूट। चलो गाइस मेरे पास है इसके बाद 2 इक्विपमेंट, एक वॉकी टॉकी, एक ग्रेनेड। ब्यूटीफुल है ये। एंड इधर एक बाइनोकुलर। 3 वेरी वेरी ब्यूटीफुल इक्विपमेंट्स। देन मेरे पास है एक टॉर्च लाइट, एक ब्यूटीफुल टॉर्च लाइट। देखो गाइस। एंड देन मेरे पास है एक बॉल बुलेट पिस्तौल। देखो कितना ब्यूटीफुल है ये बॉल बुलेट पिस्तौल। इसका ये लोडर है और इधर इसका ट्रिगर और इसका बैरल और देखो बुलेट प्लेस कितना मोटी है ये। और इधर मैं अब लोड करके बॉल बुलेट फिक्स करने वाला हूँ। देखो गाइस मेरे पास है 2 बॉल बुलेट्स। मैं एक पहले दे के शूट कर देता हूँ, देखते हैं कि इसमें कुछ ये गिरता है कि नहीं। ओ मेरा टारगेट गिर गया। मैं करने वाला हूँ फिर से एक बार शूट। चलो गाइस शूट करते हैं। ओ बहुत ही खूबसूरत। और फाइनली मेरे पास है एक एसोल्ट राइफल, म्यूजिकल एसोल्ट राइफल और इसका ये बैटरी प्लेस। चलो गाइस बैटरी देते हैं। मेरे पास है सम बैटरीज, मैंने इधर बैटरी प्लेस कर रहा हूँ। देखो गाइस मैंने बैटरी प्लेस कर दिया। अब मैं करने जा रहा हूँ शूट। Wow, awesome M4A1 assault rifle. So guys that's all for today. अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।